नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, आप सब ने बोल रहे थे कि आप जो कॉमेडी में बैकग्राउंड वाली साउंड लेते हैं कहां से डाउनलोड करते हैं और कहां से कौन सी वेबसाइट से डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि हम कहां से साउंड लेते हैं, कैसे यूज करते हैं और कैसे यूज करते हैं कि हमारी वीडियो में कॉपीराइट नहीं आता है और कॉपीराइट से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए। चलिए आज की वीडियो में आप लोग को यही बताएंगे, क्योंकि इस चैनल में बहुत दिन से वीडियो नहीं आ रही थी, इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। लेकिन अब जो है आप लोग को पिछली वीडियो में बताया था, नए साल से जो है फिर से वीडियो बनाना स्टार्ट करेंगे और हमेशा बनाते रहेंगे। क्योंकि दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है ना कि मतलब कुछ ऐसे काम आ जाते हैं जिसकी वजह से बिजी हो जाते हैं, तो वीडियो जल्दी जल्दी लेकर नहीं आ पाते हैं। और आप लोग को पता है कि कॉमेडी वाला जो चैनल है उसमें भी वीडियो बनाना पड़ता है, तो कौन कौन से चैनल में देखें। लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आप लोग के लिए चैनल में रेगुलर रहेंगे और आपकी जो भी समस्या होगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, आप लोग कमेंट नहीं कीजिएगा तो हम कैसे जानेंगे कि आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है और हमें किस टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए। तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। चलिए, अगर आप लोग हमारे चैनल में नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, बैकग्राउंड साउंड जो होता है ना, आप कहीं से भी ले सकते हैं। जैसे कि आप जैसे बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है, आप वहां से भी ले सकते हैं। और या फिर जैसे मान लीजिए हमारी वीडियो में बैकग्राउंड में जो साउंड चलती है, अगर वो साउंड आपको अच्छी लगती है तब वहां से भी आप ले सकते हैं साउंड को। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जानते हैं क्या होती है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि उस साउंड को हम कैसे डाउनलोड करें। कभी कभी इंस्टाग्राम में आपको कोई साउंड अच्छी लग जाती है तो आप उसको सोचते हैं कि हम इसको डाउनलोड करना चाहेंगे, तो वो जल्दी से डाउनलोड नहीं होती है। कोई ऐसी रील होती है जिसमें जो है तो वहीं पे बहुत सारा ऐसा ऑप्शन होता है जहाँ पे डायरेक्टली डाउनलोड करने का ऑप्शन आता है, लेकिन हर रील में ऐसा ऑप्शन नहीं आता है। तो हम वैसी रील को कैसे डाउनलोड करेंगे, क्योंकि उस रील में वो साउंड मुझे पसंद आती है, इसीलिए हम उसको डाउनलोड करना चाहते हैं। तो देखिए, सबसे सस्ता उपाय बताते हैं दोस्तों। अगर डायरेक्टली डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं है तो भी आप जो है आपको एक नया सा ट्रिक बताते हैं, एकदम बिल्कुल इजी ट्रिक है, आप भी कर सकते हैं और हर मोबाइल में वो ऑप्शन होता है। ठीक है, तो चलिए हम अपना जो है अपने मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर लेते हैं और आप लोगों को हम बताते हैं दोस्तों। जैसे मान लीजिए हम इंस्टाग्राम में चल जाते हैं, इंस्टाग्राम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये देखिए दोस्तों हमारी ये आईडी है। ठीक है, इसमें मान लीजिए ये साउंड आपको अच्छी लगी, सपोज कीजिए कि ये साउंड आपको अच्छी लगी। ठीक है, तो इस साउंड को आप चाहते हैं डाउनलोड करना। तो डाउनलोड करने के लिए क्या कीजिएगा कि फिर इसका जो शेयर में से क्लिक कीजिएगा, फिर शेयर में क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है लिंक को कॉपी कीजिएगा। उसके बाद थर्ड पार्टी ऐप में जाइएगा, वहां से फिर कॉपी पेस्ट कीजिएगा, फिर वो आएगा, फिर डाउनलोड कीजिएगा। ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, आपको एक सिंपल सा ट्रिक बताते हैं क्या करना होगा। जैसे अभी देखिए हम अपना मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू करके रखे है ना, स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको अपने मोबाइल का चालू कर लेना है। ठीक है, उसके बाद मान लीजिए आपको इस वीडियो में जो साउंड बज रही है ये साउंड आपको अच्छी लगी, इस साउंड को आप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो कुछ नहीं करना है, बस इस साउंड को बजने दीजिएगा, चलने दीजिएगा। उसके बाद स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा है ना ऊपर में, ये देखिए। इसी तरीके से रिकॉर्डिंग कर लीजिए, ये साउंड जो है रिकॉर्डिंग हो जाएगी। उसके बाद आप सेव कर लीजिएगा। ठीक है, तो जैसे दोस्तों आप इसको सेव में क्लिक कीजिएगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑफ कर दीजिएगा, वो ऑटोमेटिक जो है आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा, मोबाइल गैलरी में। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप आइएगा ना गैलरी पर, तो ये देखिए सबसे फर्स्ट में भी अभी हम लोग इसको जो है डाउनलोड किए थे, ये मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से इसको सेव किए थे इस साउंड को। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आपको कहीं पे किसी की भी वीडियो में अगर कोई साउंड आपको अच्छी लग जाती है, देखिए यहाँ पे चल रही है ना, स्क्रॉल कर रहे हैं, वो सारी चीजें हैं यहाँ पे, तो इसी तरीके से आपको सेव कर लेना है दोस्तों। ठीक है, सेव कर लीजिएगा। उसके बाद आपको जो है ना थर्ड पार्टी ऐप से जो है आप क्या करते हैं, उसको MP3 में, फिर ये वीडियो फॉर्मेट में सेव हुआ है ना दोस्तों, तो इसको आपको MP3 में कन्वर्ट करना होगा। अगर आप MP3 में नहीं भी करते हैं तो आप डायरेक्टली कहाँ करते हैं, VN में, कैपकट में, जहाँ पे भी आप वीडियो एडिट करते होंगे वहाँ पे चल जाएगा। देखिए हम VN में आ गए। ठीक है, हम यहाँ पे VN में आ गए दोस्तों। VN में आने के बाद ना जो हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेव किए हैं हमारी अपनी गैलरी में, वहां से जो है इसको ले लेंगे। कोई सा वीडियो ले लेते हैं जो हम कहीं सेव करके वीडियो में चल जाते हैं, वीडियो वाला ऑप्शन में। यहाँ से हम एक वीडियो ले लेते हैं, आप लोग को हम बताते हैं कैसे लेना होगा। तो ये देखिए हम यहाँ पे एक वीडियो ले लेते हैं, ये ठीक है, ये वीडियो ही है, वीडियो फॉर्मेट में है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे कि जो साउंड हम सेव किए हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से वीडियो के रूप में सेव किए हैं, उसको हम लोग क्या करना है, यहाँ से ले लेना है। यहाँ पे जाएंगे, साउंड वाला ऑप्शन में क्लिक करेंगे, यहाँ पे म्यूजिक, इफेक्ट और रिकॉर्ड, तो आपको म्यूजिक वाला में ऑप्शन में जाना है, अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद आपको देखिए माई म्यूजिक में जाइएगा। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो, यहाँ पे देखिए इसमें क्लिक कीजिएगा। उसके बाद ओके कीजिएगा। अब जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको फर्स्ट में, यानी जो वीडियो आप सेव किए होंगे फर्स्ट में आपको वीडियो देख लेना है, कौन सी वीडियो है, उसको ऐसे सेलेक्ट कीजिएगा ऐसे, और इसे यहाँ पे टिक मार दीजिएगा। ये जो वीडियो के रूप में जो साउंड आपकी गैलरी में सेव हुई थी, वो साउंड यहाँ पे जो है एक्सट्रैक्ट हो जाएगी ऑडियो के रूप में। ठीक है, ऑडियो के रूप में एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। ये देखिए ऑडियो के रूप में है ना, इस तरीके से आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। VN में, कैपकट में, वो काइनमास्टर भी यूज करते हैं, वहाँ पे भी इस तरीके का ऑप्शन मिलता है दोस्तों। ठीक है, आप आराम से इसी तरीके से जो है आप वीडियो में जहाँ जितना जरूरी पड़े वहाँ, जिसे मान लीजिए इसको ड्रैग करना है, मान लीजिए वीडियो के हिसाब से आगे पीछे करना है, तो आप इसको छोटा कर लीजिएगा, क्योंकि बड़ा रहेगा काम नहीं करेगा। ठीक है, इसको ऐसे छोटा कर लीजिएगा। उसके बाद आपको मान लीजिए जहाँ पे रखना है इधर ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं, देखिए हो रहा है ना इधर आगे पीछे। तो इसी तरीके से आपको अपनी वीडियो में जो है यूज करना है। अगर वो प्ले, जैसे कि ये जो साउंड है दोस्तों, हम आपको कौन सी साउंड बताएं, जैसे कि मान लीजिए साउंड जो है एकदम प्लेन है, माने मिक्स साउंड नहीं है, सेम है, हंसने वाली साउंड है, तो सिर्फ हंसने
चलने वाली ही साउंड है, उसके बैकग्राउंड में कोई मिक्सिंग साउंड नहीं है। तो इस तरीके से आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से उसको सेव कर लेना है, ठीक है। एक वेबसाइट बताते हैं, चलिए वो वेबसाइट है दोस्तों, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि वो है मेरे मोबाइल में, हम उसको सेव करके रखे हैं। वो वेबसाइट है, आपको बता देते हैं, चलाएंगे यहाँ पे। हाँ ये देखिए माई स्टैंड्स, ठीक है। माई स्टैंड ऐसे टोपी ऐसे कैप करके एक आइकन बना होता है। ये देखिए यहाँ पे बहुत सारी साउंड इफेक्ट हैं जो नॉर्मली कॉमेडी वीडियो में यूज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको सारी साउंड जो है आपको मिल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये किस तरीके का साउंड है, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है। अगर इसको आपको डाउनलोड करना है तो एक बार ऐसे इसमें टिक ऐसे कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे नीचे आ जाएगा, देखिए यहाँ पे डाउनलोड MP3 दिया है, ठीक है। इसको आप डाउनलोड MP3 के रूप में ऐसे डाउनलोड में जैसे क्लिक कीजिएगा तो ये डाउनलोड करने का ऑप्शन ऐसे आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ऊपर में सेव हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको बारी बारी से जो है साउंड को सुनना है, कौन सी साउंड आपको अच्छी लग रही है, कौन सी साउंड आपको चाहिए। यहाँ से बारी बारी से ऐसे जो है टोपी में यानी कैप में क्लिक कीजिएगा, आइकन में क्लिक कीजिएगा, वो ऑटोमेटिक वो बज जाएगा। बजने के बाद आप सुन लीजिएगा, फिर उसके बाद आपको अगर ये साउंड अच्छी लगती है तो फिर आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। यही तरीका है। और हम ज्यादातर साउंड दोस्तों यहीं से निकाले हैं, छांट छांट करके, मतलब चूज कर करके जो भी साउंड अच्छी लगती है। आप यहाँ पे देखिए ना, सर्च भी करने का ऑप्शन है, यहाँ पे देखिए कोना में, ठीक है। यहाँ पे अगर मीम्स भी लिखिएगा ऐसे तो आपको मीम्स में जितने भी साउंड होंगे ऐसे मिल जाएंगे। ये देखिए साउंड करते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ से बहुत सारी साउंड आपको मिल जाएगी। यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेनी है बारी बारी से, ठीक है। आपको माई स्टैंड्स ऐसे बता दिए, ठीक है। अगर आपको इसका जो है आप देख लीजिए यहाँ पे ऊपर में, ठीक है, ये लिखा है माई स्टैंड लिखेगा तो वो फर्स्ट में ही आ जाएगा। अगर चलिए हम ब्राउजर में जाके भी बता देते हैं। तो ऐसे ब्राउजर में आएंगे, ब्राउजर में आइएगा माई स्टैंड्स ऐसे लिखिएगा, सर्च कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों फर्स्ट में ही ये वेबसाइट आ गई, ठीक है। आपको डायरेक्टली इसमें क्लिक करना है माई स्टैंड्स, ठीक है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ बारी बारी से सुन लेना है कौन सी साउंड आपको अच्छी लग रही है। यहाँ से आप साउंड निकाल के उसको बारीकी से दोस्तों आपको एक मेहनत करनी पड़ेगी कि आपको बारी बारी से साउंड को सुनना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको बारी बारी से डाउनलोड करना पड़ेगा। और आप जो है जिस चीज को डाउनलोड कर लीजिएगा तो आपकी फाइल में दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए वो जो साउंड है यहाँ पे ऑटोमेटिक डाउनलोड करने के बाद आ जाती है। ये देखिए अभी फर्स्ट में डाउनलोड किया है ना, ये देखिए यहाँ पे आ गई, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आपके जो है मोबाइल की गैलरी में ये साउंड सेव हो जाएगी, ऑटोमेटिक जो है सेव हो जाती है। इसमें कोई तामझाम नहीं करना पड़ेगा, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में आपको जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्टली यहीं से आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से हम साउंड लेते हैं। और वीडियो में आपको यूज करना है सिर्फ फनी में, यानी शॉर्ट वीडियो में। अगर आप लॉन्ग वीडियो में यूज करते हैं तो हो सके कोई ऐसी साउंड होती है जो कॉपीराइट ये वगैरह कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो हम ये जो भी साउंड बताए हैं दोस्तों सिर्फ फनी वीडियो हम बनाते हैं, शॉर्ट वीडियो के लिए, क्योंकि आप 30 सेकंड से नीचे जो है साउंड अगर यूज कर रहे हैं तो वो ठीक है। आपको जैसे लॉन्ग वीडियो में यूज कर रहे हैं तो हो सके आपको कॉपीराइट मिल जाए, कॉपीराइट क्लेम मिल जाए, ठीक है। तो ये दिक्कत हो सकती है दोस्तों। तो आपको इससे बचना है। आपको लॉन्ग वीडियो में आपको देख लेना है जो कौन कौन सी साउंड में जो है कॉपीराइट नहीं आता है। लॉन्ग वीडियो के लिए अलग से उसका जो है साउंड बताएंगे आप लोगों को। ये शॉर्ट वीडियो के लिए हम बता दिए, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी दोस्तों। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप लोग को कुछ भी सवाल है तो आप लोग कमेंट कीजिए, आप लोग के कमेंट के अनुसार हम वीडियो भी बनाएंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।